بسم الله الرحمن الرحيم ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكون كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم صدق الله العظيم. کہ ایمان والوں کے لیے ابھی وقت نہیں آیا کہ ان کے دل گڑ گڑائیں اللہ کی یاد سے اور جو حق ان کے پاس نازل ہوا ہے. کیا ایمان والوں کے ابھی وقت نہیں آیا کہ ان کے دل گڑ گڑانے لگے, جھک جائیں اللہ کی یاد سے اور جو کچھ حق ان کے پاس نازل کیا گیا ہے, اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جن کو پہلے کتاب دی گئی تھی اس سے پہلے, پھر ان پر ایک لمبا عرصہ گزر گیا تو ان کے دل سخت ہو گئے اور ان میں سے اکثر لوگ نافرمان ہیں. خوب جان لو اللہ تعالیٰ زمین کو مردہ ہو جانے کے بعد پھر زندہ کرتے ہیں. تحقیق ہم نے کھول کھول کر آیتیں بیان کی ہیں تاکہ تم سمجھ حاصل کرو. بے شک جو لوگ اللہ کی راہ میں خیرات کرنے والے مرد اور ہوتے ہیں اور اللہ کو اچھا قرض دینے والے ہیں ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے دگنا ان کو جو ہے اجر عطا فرمائیں گے اور ان کے لیے عزت کا ثواب ہے. جو لوگ ایمان لائے اللہ پر اس کے رسولوں پر, یہی لوگ صدیق اور شہدا ہیں اپنے رب کے پاس, ان کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور ان کی روشنی ہوگی وہاں کل. اور جو لوگ انکار کیے اور جھٹلائے ہماری آیتوں کو, یہی لوگ جہنم میں جانے والے. یعنی وہ وقت آ گیا ہے کہ ایمان والوں کے دل قرآن اور اللہ کی یاد اور اس کے سچے دین کے آگے جھک جائیں, نرم ہو کر گڑانے لگے. تو صحابہ کرام جو ہے جب مکہ سے مدینہ چلے گئے, پھر اس کے بعد جو ہے کچھ دنوں کے بعد فتوحات شروع ہو گئیں, تو ابھی وہ جنگ تبوک نہیں ہوئی تھی, ذرا لوگوں کو تھوڑا سا جنگ بدر کے بعد اور جنگ احد کے بعد تھوڑا سا سکون ہو گیا تھا. تو صحابہ کہتے ہیں کہ یہ آیت نازل ہوئی, تھوڑا سا ہمارا اپنا کاروبار ہے اس میں ذرا یہ کریں گے, سوچ رہے تھے پوری طرح نہیں, پہلے تھوڑا سا ادھر اٹینشن دیں گے, زیادہ اٹینشن اب دیں گے ہم, تو ہم کو سکون ہو گیا ہے. تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی جھنجھوڑنے والی آیت تھی. کیا ابھی وقت نہیں ہے ایمان والوں کے لیے کہ ان کے دل جھک جائیں؟ خیشے کہ میں نے جھک جانا, دب جانا, عاجزی اختیار کرنا اس اللہ کے ذکر سے, اور جو اللہ نے حق نازل کیا اسے آگے جھکنے کا ابھی وقت نہیں آئے گا. تو کبھی بھی سوچو یہ سوال ہے کہ ابھی وقت نہیں آئے کہ کب وقت آئے گا, پتہ نہیں کب موت آنے والی, کب زندگی ختم ہونے والی ہے, ہم اس طرح غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اس آیت نے صحابہ کرام جھنڈ کر رکھ دیا تھا, حالانکہ پوری زندگی لگا چکے تھے اس کے بارے میں. تو پھر اللہ تعالیٰ آگے کہہ رہے ہیں کہ ولا یکونو, یعنی ایمان وہی ہے کہ دل نرم ہو, نصیحت اور خدا کی یاد کا اثر قبول کرے. شروع میں اہل کتاب میں یہ باتیں پیغمبروں کی صحبت میں پاتے تھے, اس کے بعد جب بہت لمبی وقت گزر گیا, غفلت چھاتی گئی, دل سخت ہو گئے, وہ بات نہ رہی, اکثر نے سرکشی اختیار کر لی, نافرمانی شروع کر دیں. اب مسلمانوں کی باری آئی, وہ اپنے پیغمبر کی صحبت میں رہ کر نرم دلی, پوری طرح جو ہے جھک جانا, خوشی اختیار کرنا, اللہ کی صفات اللہ کے ذکر کے ساتھ جو ہے متصف ہونا,
उस बुलंद मकाम पर पहुँचें जहाँ कोई उम्मत तक पहुँचे। तुझे क्या लिखा है कि नबी की सोबत में उनको सब चीज़ें हासिल थीं, फिर वक्त गुजरता चला गया तो दिल में सख्ती आ गई। तो ये नरम दिली हिदायत को कबूल करता है। देख रहे हैं आप, देखो मेरा दिल बहुत ही हुआ जी, बोलते ना क्या क्या थी गर्द, मेरा दिल बहुत ही हुआ साहब, वो देखो। तो ये नरम दिल हिदायत को कबूल करता है, सख्त दिल कबूल नहीं करता है, क्या करता है देखता है असर लेता नहीं। तो जो दिल असर को कबूल करता है हाँ, तो अल्लाह के लिए फरमाते हैं कि दिलों को जंग लगता है जैसे चूहे को जंग लगता है। इंसान के दिलों को जंग असर कबूल नहीं करना मतलब जंग लग के कहाँ से जंग निकालते हैं हार्ड काट रखते हैं मतलब उसका वो नहीं है, बल्कि असर कबूल नहीं करना जंग लग जाने के बाद। तो पूछा वमा जिला वे रसूलल्लाह इन हज़ल क़ुलूब तस्दउ कमा तस्दउल हदीद इज़ा असाबुल मा, तुम्हारे दिलों को जंग लगता है जैसे कि लोहे को पानी पड़ने के बाद जंग लगता है। तो पूछा गया कि अल्लाह के रसूल मा जिला हुआ का, आपने फरमाया तिलावतुल कुरान वो कसरत से मौत को याद करना, मौत को कसरत से याद करना और कुरान की तिलावत करना, इससे तुम्हारे दिलों का जंग दूर हो जाएगा। तो मौत जो एक हकीकत है, इंसान उसको भुलाना चाहता है, रात दिन देखता रहता है कि फलां की मौत हो गई, फलां हो गया, ये गया। अब तो पहले ज़माने में कौन मरे कहाँ पता चलता नहीं, अब देख लाउड स्पीकर सबको अनाउंस होता रहता है फलां साहब का इंतकाल हो गया है, उनका घर वहाँ है, उनकी नमाज जनाजा वहाँ होगी, उनको तो सब बार बार ऐलान करता रहता है कोई करने वाला। तो इंसान क्या समझता है, उन्हें मरिया मुझे क्या मरना है, कहता हम लोग ही समझे उन्हें तो मर गया मर गया, हमने क्या मरना है, हमने तो मरना नहीं समझ लेते। कब्रिस्तान जाकर भी मौत की याद नहीं करता, कब्रिस्तान की ज़्यारत करो क्यों है मालूम है, कब्रिस्तान की ज़्यारत इसलिए गया था कि मौलाना वरलोक साहब नवरलोक पाते हैं कि कब्रिस्तान तो आखिरत का स्टेशन है तुम्हारी गाड़ी कहाँ से जाने वाली, वहाँ से जाने वाली इधर सब वहाँ जाएंगे, वहाँ से आगे आगे जाने का है, गाड़ी कहाँ पकड़ना है तुम्हारा, कब्रिस्तान में पकड़ना है मालूम है। हमारे बचपन में एक कव्वाल था, वो गाता था, दखनी कव्वाल, मुसाफिर तेरी गाड़ी जाने वाली, मुसाफिर तेरी गाड़ी जाने वाली, वाले यहाँ से छोड़ देंगे हाँ। तो मौत को याद करने के लिए कब्रों की ज़्यारत करना है, हमने वो मकसद ही छोड़ दिया। और जो मज़ारात मशहूर हो गए हैं औलिया अल्लाह के, वहाँ तो कभी मौत को भूल को याद ही नहीं करते लोग, बस उनको खुदा बना रखा है, कब्रों को साहिब कब्र को खुदा बना रखा है। सारी चीज़ें वहाँ मांगी जा रही हैं, वो चीज़ें हो रही हैं जो बिल्कुल बेफायदा हैं और हमारे अकीदे को बिगाड़ने वाली चीज़ें हो रही हैं। देख रहे हैं आप, दिल क्या नरम होता वहाँ पर, टूटा फूटा कब्रिस्तान देखे दिल नरम होता वहाँ से। एक बुजुर्ग गुजर रहे थे, देखा कि जो है कुछ भी वहाँ पर जो है ऐसी ये थी, सब पुख्ता खबरें बनी थी, और एक वो उसके साल मजबूर है सब बिल्कुल बोसीदा हुई खबरें, तो अल्लाह की रहमत बरस रही थी। अरे क्या है अल्लाह तआला की नहीं, उनकी बोसी देकर मुझको रहम आ गया, खबरों की बोसी देकर अल्लाह को रहम आ गया। तुम पुख्ता खबरें बना रहे हो, कहाँ का रहम आएगा वहाँ पर अल्लाह, कैसे कैसे पुख्ता खबरें बनी देख रहे नहीं, उसके ऊपर गुंबद बना हुआ है, उसके ऊपर कपड़ा डाला जा रहा है, उसको जो है संदल से क्या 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 फ़ायदा हो रहा है, ज़रा सोचो क्या मुर्दे का फ़ायदा कि जिंदगी का फ़ायदा, मुर्दे का फ़ायदा हो रहा है जिंदगी का फ़ायदा हो रहा है। अरत गंगुई के कोई वो थे, वो तो उन्होंने जो है गंगुई में कब्रिस्तान है ना मशहूर, तो वो बाग में जाके चंद फूल लिए, फूल ले के वहाँ चढ़ाए और थोड़े फूल ला के थानी को दिए। तो अगर थानी बोलते हैं देखो एक आदमी जो है बहुत कीमती इधर इस्तेमाल करता है, अब जैसे कि अरब के शेख मालूम है ना, हमें 10-20 रुपए 100-200 रुपए का उनका लाखों रुपए होता है इतर, मालूम जो बड़े बड़े शेख हैं उनका इतर जो है लाखों रुपए का होता हो, हमें ले जाकर दिया तो उन्होंने तो गली से दरकता ना इतर ही से हमारा क्वालिटी ख़राब है बिल्कुल उनकी, वो काबिल वाले क्या तो फेंक देता हूँ। तो एक आदमी है, तुम अब जिन बुजुर्ग को तुम समझे जन्नत में क्या नहीं, जन्नत की खुशबू कैसी होती बोलो, उसके वहाँ ये खुशबू क्या है, ये खुशबू तुमको क्या है, कुछ भी नहीं बोलेगी तो क्या गली खुशबू बोलेंगे, खुशबू क्या चाहिए बदबू कर बोलेंगे, उस खुशबू के मुकाबले में ये दुनिया खुशबू क्या है, कुछ भी नहीं।
तो भाई, और फिर वो भी कान डाल रहे थे, कब्र डाल रहे, अंदर जा रही क्या हो, इंसान कहाँ है, मरने के बाद आलम बरजख में है, आलम बरजख में है, वहाँ लगी मामला है। तुम यहाँ क्या करते करो, ये तो दुनिया पूरी खबर को ये करो, क्या है काफिरों की खबरें इतना अगर कर रहे हैं, अंदर सब आग में चल रहे तो क्या फ़ायदा, बोलो खबर बिल्कुल सुनी पड़ी हुई है, अंदर आलम जो आदमी है अल्लाह के पास जन्नत में, तो क्या उससे बढ़कर कुछ नसीब क्या है बताओ, ज़ाहरी ट्रीटमेंट से कुछ भी होने वाला नहीं। खबरों को इस तरह कर रहे हैं लोग, बिल्कुल बेफायदा, ना जिंदों को फ़ायदा है ना मुर्दों को फ़ायदा है। देखो तो बहरहाल जो है, लोग दिल नर्म कब होता है, आखिरत की याद से, मौत की याद से होता है, और अल्लाह के ज़िक्र से। अल्लाह का ज़िक्र, ये दो चीज़ें हैं जो इंसान के दिल को नरम करने वाली हैं। तो फिर फरमाया जा रहा है, तुम उन लोगों की तरह मत हो जाओ, अहले किताब की तरह। उन पर एक लंबा अरसा गुजर गया, जब नबी थे उनकी सोबत में रहते थे सब ठीक था, फिर दुनिया में लग गए लोग, नबी की हिदायतों को भूल गए, हर ज़माने में ही होता, उसी ज़माने में नहीं तो आज भी वैसे। तो सहाबा कराम की जो सिफात थे उसके बाद ताबईन में उससे ज़रा कम रहे, उससे ज़रा कम रहे, उसके बाद ऐसे कम होता चला जा रहा था। जो सिफात थे तकवा परहेजगारी, जिसे अलग क्या फरमाते हैं, खैरुल कुरूनी करनी, सबसे बेहतरीन ज़माना है ज़माने के लोग मेरे ज़माने के लोग, मैं जिस सहाबा है, सुम्मल्लज़ीन अलूम, उसके बाद तीन ज़माने आपने फरमाया, तीन ज़माने के लोग, उसके बाद झूठ फैल जाएगा, उसके बाद खयानत फैल जाएगी। हदीसों में ऐसे इक्के दुक्के रहना और बात, इक्के दुक्के लोगों को ना, लेकिन पूरा माशरा तमाम के तमाम लोग तकवा परहेजगारी के आला दर्जे पर होना, ये उसी दौर की खुशियात थी। तमाम के तमाम लोग जो है नेक सवाले होना, खुदा तर्स होना, ये उसी उन ज़मानों की खुशियात थी। सहाबा ताबईन तबे ताबईन, उसके बाद के अदवार की खुशियात नहीं, नहीं अच्छा लोग रहेंगे, नहीं नहीं कैसा कैसा गिने चुने लेंगे, कम तादाद में रहेंगे मतलब। तो वो सोहबत अल्लाह के की सोहबत, साहबा की सोहबत, तो ताबीन की सोहबत में ये सब अमला हुआ था। अब तो किसी क्या नहीं किताबों पढ़ लेता, किताबों से क्या होने वाला है सोचो जरा। अल्लाह ताला ने किताबें चार नाजिल की और अम्बिया कराम कितने भेजे, 124,000 अम्बिया कराम आए। तो इंसान इंसान से सीखता है, किताबों से कितना आने वाला, किताब सिर्फ चार किताबें ही भाई, किताबें बहुत आदि देने क्या, चार किताबें अंबिया कराम, किताबों को समझाने के लिए 124,000 अंबिया है। तो इंसान इंसान से सीखता है, असर कबूल करता है। तो ये जो है वही फरमा जा रहा है, यहाँ क्या लिखा उन्होंने, नबी की सोहबत में रहकर सब कुछ सीखा था, जब नबी की सोहबत दूर हो गई तो जो है असरात कम होते चले गए। तो इस तरह आज भी कुछ इंसान सुधर सकता है तो सोबत में सुधर सकता है, खुद पढ़ के सब कहता समझ गया उन्हें, बहुत सारे गलत गलत फहमियों को लगाता है, गलत मतलब काट लेता है इंसान। तो इसलिए आगे क्या फरमाया जा रहा है कि अहले किताब की तरह तुम्हारे हालात होने वाले, तुम अहले किताब के नक्श कदम पर चलोगे। ये देखो, अगर किसी गो के बिल में तुम भी गो में भूल जाओगे, गो करके जानवर होता है, हमें तो देखे नहीं, सिर्फ पढ़ा है, अब क्या बोला मतलब, वहाँ होता है वो बिल होती है उसकी, कहते वो खाना या नहीं खाना, सवा कराम खाते थे, अलग अलग देखे कुछ बोले नहीं। अगर वो किसी गो के बिल में तुम भी घुस जाओगे, अलग अलग कौन है वो यहूद नसारा, फिर कौन होते बोले। तो जैसे उनके दिल सख्त हो गए, जैसे वो इख्तलाफात में मुबतला हो गए, वैसे ही उम्मत मुबतला हो गई। तो आपने फरमाया कि जो है बनी इसराइल 72 रुपये में बढ़ गए और मेरी उम्र 73 रुपये में तकसीम, कुल्लुम फिन्नार। ये देखो, ये तुम्हें की जन्नत तो भेजने वाले उनको हमें नहीं भेज रहे हैं भाई, अल्लाह के बोले इस बात बोल रहे हैं तुम, कुल्लुम फिन्नार, सब जहन्नम में जाएंगे सिवाय एक फिरके, कौन सा फिरका, जो मेरे साहबा के तरीके पर है। सोचो ऐसी कसूड़ी तुम्हारे हाथ में दी, एक बात भी तुम गुमराह हो रहे हो, तब क्या बोलना चाहिए, बता माँ अना अलह व साहबी, जो मेरे साहबा के तरीके पर है। जरा अपने आप को जरा परख कर देखो, तो इतना ब्लाइंड होने के है, टोटली ब्लाइंड बनना चाह रहे तुम लोग, क्या है तुम्हारा हाल। तो यहाँ की अहले किताब का जिक्र आने से मैं जिक्र कर रहा हूँ, उनके दिल सख्त हो गए और इख्तलाफात में मुब्तला हो गए, तो उनकी इख्तलाफात अपनी जगह रहने दो भाई, लेकिन उनसे बढ़कर इख्तलाफ यहाँ है ना। ये देखो
उनके पास किताब असली शक्ल में नहीं रही, कोई हिदायत सही शक्ल में नहीं रही उनके पास, देख रहे नहीं। हमारे पास दावा है हमारी किताब सही है, असली शक्ल के में हमारी किताब है, हमारे अल्लाह के लोग के हदीस हैं, देख रहे नहीं। कहाँ है, किसी उम्मत के पास नहीं, किसी भी उम्मत के पास ये चीज़ें मौजूद नहीं है, लेकिन हमारे पास मौजूद है ना, ये देखो कमाल। सब असली शक्ल में रहकर भी हम लोग गुमराह हो रहे हैं तो ये कैसी बात हुई। और एक फिरका ज़्यादा वहाँ बात रही थी 73 क्या ट्रेजिडी है कि नहीं, उनके पास क्या भी नहीं है, उन इख्तिलाफ कर रहे हैं, उन्हें ये बट रहे हैं कर रहे हैं, लोग क्या कर सकते हैं, क्या भी नहीं जी उनके पास, तुम्हारे पास रोक हो रहे ना भाई, क्या है बोलो तुम्हें। तो ये दिल की सख्ती, तुम्हारे दिलों के अंदर सख्ती आ गई है, इसकी वजह से तुम हिदायत को कबूल नहीं कर रहा। तुमको मालूम है खुदा के पास जाना है, अल्लाह के पास जाने के बाद मैं कौन से फिरके में रहूँगा भाई, इतना डिसाइड करना क्या नहीं, वहाँ बंद है क्या, यहाँ ज्वाइन करना है तुम्हारे को, वहाँ क्या ज्वाइन होता है, यहाँ ज्वाइन होना पहले। जो अहले हक हैं, जो फिरका नजात पाने वाला, उसमें तुम्हें आज नहीं जाना तो कल ज्वाइन होता, वहाँ अकलते हैं चल तू वहाँ नहीं, हट हट तू वो फिरके वाला नहीं कर, अकलते कि नहीं, अकल दिया जाएगा। तो आज जिस फिरके से तुम्हारा ताल्लुक है, कल उसी फिरके में तुम उठोगे, याद रखो। तो नजात पाने वाला फिरका कौन सा है, जो मेरे और मेरे साहबा के तरीके पर है, जांच लो। तो अहले किताब का इख्तलाफ हमारे सामने इसलिए बयान किया कि तुम ऐसा नहीं करना करो, बयान करे तो वॉच करते हैं, तो ये देखो ऐसा नहीं करना भाई, उन्होंने ऐसा करे ये करो बोले तो नहीं नहीं हमें वॉच करते हैं, तो अब क्या बोलो, कैसी ट्रेजडी देख रहे हैं। हाँ फिर उसके बाद क्या है असल चीज़, इल्म अन अल्लाह युलज़बाद मौतिहा क़द बय्यन अल्लायति लकुम ताकिलून, खूब जान लो कि अल्लाह ताला मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा करता है, तुम्हारा दिल मुर्दा हो गया तो भी अभी दुनिया के मरहले तक तो चांसेस हैं, अभी वहाँ क्या भी चांसेस नहीं, याद रख। अरब जाहिल और गुमराह थे, जैसे मुर्दा ज़मीन देखो, अल्लाह ने उनको ईमान और इल्म की रूह से ज़िंदा किया और उनमें कमाल पैदा कर दिए। अगर किसी मुर्दे से मुर्दा इंसान को मायूस होने की कोई वजह नहीं, सच्ची तौबा कर ले तो अल्लाह ताला फिर उसके दिल के अंदर रूह हयात फूंक देंगे। देखो तो आज भी मरते दम तक अभी रास्ता खुला हुआ है, बशर्ते कि उन्हें जो है सच्चे दिल से आए, सच्चा रास्ता क्या है साहब, क्या है कितने बार बोलना, क्या है अल्लाह रसूल सब, उन लोगों के रास्ते पर चलो जिन पर हमने इनाम किया, कौन है किस पर इनाम हुआ, नबियों पर, नबी पर किस पर इनाम हुआ, साहबा कराम आगे बेचारा, लजी नाम वालेकुम सिद्दीकून व शहदा, कौन सिद्दीक कौन शहदा, ये साहबा जी सिद्दीक शहदा जो है सब साहबा कराम, तो पहले उनके उन्हें तो कौन हो सकते बोल, अंबिया तो नहीं बनते, सही रास्ता किनका है, अल्लाह ने इन पर नाम किया इन्हें नबीन व सिद्दीकीन व शहदा व सालेह, नबी तो अल्लाह के रसूल नबी थे, उसके बाद साहबा तमाम सिद्दीक थे, शहदा थे, सालेहीन थे, मालूम है नहीं उन पर ही जाता है और किसके पास जाता, तमाम जो है ये तीनों जो कैटेगरी हैं वो साहबा थे और क्या हो सकता, बाद के लोगों में वो थोड़ा ग्रेड के लेसर रहेंगे, बहुत ये हो तो सिद्दीक, बहुत ये हो तो शहदा और बहुत ये तो सालेहीन, तो ये साहबा कराम ही ये तीनों कैटेगरी के लोग हैं, उनके रास्ते अपने किस तरह चलते तुझे बोल रहा हूँ, तो सीधा रास्ता दिखाया बस तू नहीं चला तो कैसा करना बोल। तो अल्लाह ताला आज भी वक्त रखे हैं कि जो है मुर्दा ज़मीन को ज़िंदा करते हैं, जैसे कि पानी बरसता है देख रहे हैं ज़मीन हाड़ पड़ी रहती है, एकदम बारिश होती है, काटने पर जाकर देखे तो ये क्या क्या अलग बदल गया रहता नक्शा, तो बारिश क्या है, अल्लाह का जिक्र, उसकी किताब, ये तो बारिश आसमान की बारिश, आसमान से नाजिलवा नहीं है पूरा, तो ये इंसानों को आज भी ज़िंदा करने की सलाहियत रखता है, बशर्ते कि तुम अपनी ज़मीन को खुला रखो, दिल दिमाग को खुला रखो, हद को कबूल करो। अल्लाह ताला मुझे आपको कुरान पढ़ने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम, रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़ीना अज़ाबन्नार, रब्बना ज़लमना अन्फुसना व लम तग़फिर लना व तरहमना लकुनन्ना मिनल ख़ासिरीन। إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.